तो गाइस सबसे पहले सल्लू भाई का ये वीडियो देखो, उसके बाद अपन इसके फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो गाइस, आज के बाद है ना कोई हमसे शादी के बारे में मत पूछना, समझे? प्यारी समझ गई। तो चलिए शुरू करते हैं। मतलब दोनों की शादी होने वाली है ना, कॉन्ग्रेचुलेसन। बाप और बेटी का अच्छा रोल खिलेगा वेब सीरीज में। सलमान रॉक्ड और पब्लिक शॉक्ड क्योंकि तुम दोनों का उम्र खत्म हो चुका है। चूतिए।